ये एक चीज फॉलो करो एंड आपके बच्चों में सर्दी खांसी के चांसेस ड्रास्टिकली कम हो जाएंगे। एंड वो है कि नेक्स्ट टाइम जब फैमिली में किसी को सर्दी खांसी हो तो वो मास्क पहने। आप मुझे ये बताओ, आप लोग मास्क क्यों नहीं पहनते हैं? आपको और मुझे, हम दोनों को पता है कि घर में किसी को सर्दी खांसी है वो वायरल इन्फेक्शन ही होगा, और बहुत हाई चांसेस होते हैं कि घर में जो रहता है उसको हो जाए, और कितने सालों से होते आ रहे हैं। बट फिर भी जो कोरोना में हमने किया था हमें वो फॉलो नहीं करना है। क्यों? उसका आंसर आपको ही पता। बट अगर आप नहीं चाहते कि आपके बेबी को रिकरेंट कफ कोल्ड हो तो प्लीज घर में किसी को सर्दी खांसी हो तो मास्क पहनो। थैंक यू।